आउच। ओ ना कुछ स्टिफ था बॉडी में। अभी लग रहा है मुझे कि बॉडी में कितना ज्यादा स्टिफनेस है, बट आज मैं बहुत इजीली ये कर पा रही हूँ। हाय, May I know your name, please? रुचि लोहिया। Okay. रुचि, जैसा कि मुझे भी पता चला that you are a पिलाटे इंस्ट्रक्टर, यस। तो मुझे बताएंगे आपकी पिलाटेस की जर्नी कैसी है, कहाँ से शुरू किया? तो जिस तरीके से आप लोगों की मोबिलिटी बढ़ाते हैं, हम भी लोगों की मोबिलिटी बढ़ाते हैं। अब भी मैं देख पा रहा हूँ तो दैट कर्व इज फ्लैट, Yes. अदरवाइज थोड़ा सा ये तो इट मे बी, डू यू फील बैक पेन समटाइम्स? बैक पेन लिटिल बिट कभी कभी होता है बिकॉज ऑफ हैवी लिफ्टिंग। जिम तो आप जिम भी करते हैं? जिम भी करती थी, तो वहाँ पर हैवी लिफ्टिंग डेड लिफ्ट से, और दैट टाइम पता नहीं था कि फॉर्म पोस्चर्स एंड ऑल, सो हम ब्लाइंडली हैवी लिफ्टिंग मैं वो करती थी। एंड उसका मुझे मतलब चेंज वो मुझे ऑब्जर्व हुआ जब मैं योगा प्रैक्टिसेस करती थी डाउनवर्ड डॉग में। लाइक डाउनवर्ड डॉग मेरा कभी भी प्रॉपर फ्लैट पोजीशन में नहीं जाता, तो वहां से मुझे पता चला कि स्पाइन में काफी मेरा इशू है। लोअर So posture is also important, ना? postures. Relax. Feel nice. It was fine. Nice, yes. आप इनको हंसाते कैसे हैं? अरे मैं क्या बताऊं? Ouch. नहीं, कभी नहीं की नेक स्पेशली। सर के नीचे रखिए, ऊपर उठिए, आइए और लाई डाउन, लेट जाओ सर नीचे। That was nice. Yes. Ow. Nice. Feel light. मुझे अभी हाथ छोड़ना नहीं है। Okay. Relax. Oh. Oh. Fine. ना कुछ स्टिफ था बॉडी में। टू मच स्टिफनेस। अर्पिता, मेरी भी वीडियो बना इंस्टा पे ना। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। ओ सरेंडर था ये तो। सही में। ओह, तो ये जैसे सेशन, जैसे मेरी पूरी लाइफ, मेरा पूरा डे ही एक्टिव लाइफस्टाइल में होता है, तो मुझे वीक मंथ में कितनी बार ये फुल बॉडी मसाजेस। इफ यू आर इन अ प्रॉब्लम, यस, देन हम थोड़ा फ्रीक्वेंटली बुलाते हैं उस Okay. प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। बट अगर कुछ भी नहीं है तो अगर हम इसको 10 दिन में एक बार भी लें, यानी अगर मंथ में 3 और 4 सेशंस लें, तो हमारी बॉडी अच्छा रेस्पॉन्स देने लगती है। Yes. और है ना,
हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है. इट्स जस्ट लाइक अ कप ऑफ कॉफी. यस. इट्स नॉट कॉफी विद करण. शोल्डर वर्कआउट बहुत ज्यादा हैवी लगाती हूँ. दैट में मैं काफी ज्यादा वो हैवी फील करती हूँ यहाँ पर. उसका रीजन है हमारा गलत पोस्चर में वर्कआउट करना. आपने एक बार मुझे नेक का बताया कि हेड डाउन पोजीशन में नेक में आया. यस. दूसरा आप मुझे शोल्डर बता रहे हैं. यस. और तीसरा आप मुझे डेडलिफ्ट बता रहे हैं. यस. तीनों अगर हम सही पोस्चर में हैं तो हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी. अदरवाइज तैयार रहिए आप इंजरी के लिए. तो फिर जैसे स्टार्टिंग में जब हर पर्सन जब जिम जाता है दैट टाइम वो अवेयरनेस नहीं होती है. तो उन सबको क्या उन सबको गाइडेंस. डोंट एक्सरसाइज विदाउट एनी पर्सनल ट्रेनर. ओके. जब तक आपको पता नहीं है एक्सरसाइज के बारे में. इस तरफ घूम जाइए. रिलैक्स. ठीक है. आपका सर मेरे इधर चेस्ट पे रखिए. लूज योर बॉडी. ठीक है. चेक करिए एक बार. परफेक्ट. फील वेरी लाइट. एक बार उठ के और अपनी रेंज चेक करिए. आगे झुक के रेंज चेक करिए. फॉरवर्ड फोल्ड है ये हमेशा टाइट हैमस्ट्रिंग के कारण मैं कभी भी डाउन नहीं हो सकती. बट मैंने प्रैक्टिस किया है बहुत ज्यादा बैक बेंड पे. तो जितना मेरा बैक होता है उतना फॉरवर्ड नहीं होता है. अभी करके देखिए. वाओ. वेरी वाओ. क्या बात है. Amazing. इससे ज्यादा क्या जाना है आदमी को. यस इट्स अमेजिंग. ये हमेशा मेरा यहाँ जाकर स्टिफ हो जाता है और मैं हमेशा स्ट्रगल करती हूँ. बट आज मैं बहुत इजीली ये कर पा रही हूँ. लो बैक के लिए जो आप एक्सटेंशंस लगाते हैं, डेडलिफ्ट लगाते हैं, इफ यू आर इन अ करेक्ट फॉर्म देन इट इज ओके. ओके. बाकी अभी मैं चेक कर पा रहा हूँ. सी आप खुद देखिए ना. नाउ इट इज नॉट फ्लैट. यस. हाँ विजिबल कर्व. नाउ दिस कर्व इज विजिबल ना. यस. और पहले हम देख रहे थे बिल्कुल फ्लैट था. फ्लैट था. तो ऑल अबाउट दिस. थैंक यू सो मच. नाइस टू मीट यू. थैंक यू.